जय श्री राम दोस्तों। आज मैं गया था मोबाइल रिपेयरिंग करवाने। भाई देखो मैं तो गया था कॉलेज पर। कॉलेज को ना शाम में मैं चला गया मोबाइल रिपेयरिंग करवाने, क्योंकि मैं नहीं कर पा रहा था, उसके लिए जाना पड़ा। तो भाई मैं अपने बाइक से आ गया और यहाँ पे एक मंदिर था भाई साहब जो बहुत अच्छा था। तो फिर क्या शाम हो गया यार, और मिस्त्री के दुकान पर लाइट भग गया था, वो इन्वर्टर से जल रहा था। भाई देखो मैं बाहर आ गया, बहुत ज़्यादा गर्मी था भाई। गर्मी तो सर के ऊपर था। शाम में मैं घर गया, ठीक है, और घर पे इतना सारा काम था भाई, क्या बताऊँ यार। देख लो, दो मोबाइल में बना कर रेडी रखा हुआ, यहाँ पे भी एक दो मोबाइल रखा हुआ है और एक बना रहा हूँ अभी जस्ट। और भाई सामने लाइट भी भग गया था। फिर मैं क्या एक अपना चेहरे वाला ब्लॉग बना लिया, टीका लगा रहा है कि इससे कुछ मतलब था। लाइट भग गई थी, फिर क्या करूँ यार। सामने का व्यू देखो कितना अच्छा था। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। बाकी जय श्री राम।